हेलो भाई, स्वागत है आपका हमारे फिर से बेस्ट लैपटॉप सॉल्यूशंस में। तो आज हमारे पास भैया है। भैया कहाँ से आए हो आप? मैं जनकपुरी से आया हूँ भाई। जनकपुर से हमारे पास भैया है। हमारी वीडियो देख के उन्हें एक पीसी बिल्ड कराना था, काफी टाइम से हमसे बातचीत कर रहे थे। तो आज वो फाइनली हमारे शॉप पे आए और उन्होंने पीसी का बिल्ड कराया, जिसमें उन्होंने इंटेल i5 का सीपीयू लगाया है, मदरबोर्ड इंटेल चिपसेट का लगाया है, 8 GB की रैम है, एक जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट है नॉर्मल, और 128 GB की एसएसडी लगाई है, 500 GB की हार्ड डिस्क है और 19 इंच की एलईडी है, और कीबोर्ड माउस का कॉम्बो है। और इसके साथ हम अपना एडिशनल स्पीकर दे रहे हैं, एक वाईफाई ब्लूटूथ दे रहे हैं, और सब कुछ रेडी करके इन्हें हमने दिया है मात्र 10,000 रुपए में। है सर, कितने की कॉस्टिंग पड़ी हमारी? हाँ जी, 10,000 रुपये में लिया है। 10,000 में इनको हमने पूरा बिल्ड करके दिया i5 का सिस्टम। तो आपको भी अगर बिल्ड करना है तो नीचे नंबर दे रखा है, उसमें आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।